चिड़िया और सांता की कहानी। बहुत समय पहले एक गांव में एक चिड़िया रहती थी। वह बहुत ही सुंदर और बुद्धिमान थी। एक दिन वह अपने घर की सजावट के लिए चावल और सोना खरीदने चली गई। रास्ते में वह एक बूढ़े और निराश आदमी सांता से मिली। सांता बहुत ही दुखी और निराश था। चिड़िया ने उससे पूछा, आप इतने दुखी क्यों हैं? सांता ने कहा, मेरे पास न कोई धन है, न ही कोई दोस्त। मैं बहुत ही अकेला हूँ और मेरा जीवन अधूरा है। चिड़िया ने उसे साम्राज्य में आने का सलाह दिया। उसने कहा, तुम्हारे पास जो कुछ भी है उसका उपयोग करो और साम्राज्य की दिशा में काम करो। सांता ने चिड़िया की सलाह मानी और साम्राज्य में दरबार में जाकर अपने बुद्धिमत्ता का प्रदर्शन किया। राजा ने उसे एक सुंदर सिंहासन पर बिठाया और उसे अपने सहायक के रूप में नियुक्त किया। सांता ने बहुत ही बुद्धिमानी से राज्य को प्रबंधित किया। उसने गरीबों की मदद की और समाज को विकसित किया। राज्य में खुशहाली और समृद्धि बढ़ी। इस कहानी का मोरल यह है कि अगर हम अपने बुद्धिमानी और संघर्षशीलता से काम करें तो हम किसी भी समस्या का सामना कर सकते हैं और सफलता प्राप्त कर सकते हैं।